नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। सुनसान बस्ती के अंदर बंद पड़ी एक मस्जिद के अंदर से रात के वक्त में आती है अजान की आवाज़। जी हाँ, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग इस वीडियो की सच्चाई आवाम के सामने रखेंगे। इस वीडियो के लिए दावा ये किया जा रहा है कि सीरिया के अंदर एक तबाहशुदा बस्ती के अंदर एक मस्जिद है जो बंद पड़ी है। उस मस्जिद के अंदर से रात के वक्त में जिन्नात अजान देते हैं, उस अजान की आवाज़ आती है। एक आदमी कैमरा लेके पहुंच भी जाता है और फिर क्या होता है वो आगे आप वीडियो में खुद देखिए। और हाँ, बिना डरे देखिए क्योंकि इस वीडियो का सच हमने पता लगा लिया है। आइए पहले वीडियो देखते हैं। لسان الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. يا جماعة قرية بقالها 110 سنة مهجورة، في أذان. الله أكبر الله أكبر. بسم الله. في أذان. तो वीडियो आप लोगों ने देख लिया। अब आइए इस वीडियो की सच्चाई जानते हैं। क्या सच में मस्जिद के अंदर से अजान की जो आवाज़ आ रही थी वो जिन्नात की आवाज़ थी? इस वीडियो की सच्चाई जानने के लिए जब हमने तहकीक की तो हमें इतना ज़रूर पता चला कि वाकई ये जगह सीरिया में एक तबाहशुदा इलाका है। जंग के वक्त इसको तबाह कर दिया गया है। अब इस इलाके में कोई नहीं रहता, बस एक मस्जिद बची है जो पूरी तरह से वीरान और एक तरह से खंडर बनी हुई है। हमने और ज्यादा तहकीक की तो हमें इसी मस्जिद का हूबहू ऐसा एक वीडियो और मिला है, थोड़ा सा वो भी देख लीजिए आप लोग। أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله. بسم الله. صدق صدق النور. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. يا جماعة الصوت في كل حتة. الصوت من جوه، الصوت من جوه مش من بره. الصوت من جوه الجامع يا جماعة. तो ये वीडियो आप लोगों ने देख लिया। ये वीडियो उसी मस्जिद की अंदर साइड का है। इस वीडियो में भी आपने देखा जैसे आदमी कैमरा लेके अंदर गया तो अचानक अजान की आवाज आने लगती है, लेकिन दोनों अजानों में आवाज तब्दील है। पहले वाली जो अजान आपने सुनी उसमें आवाज काफी दूर तक आ रही थी और वो लंबी अजान दी जा रही थी। इस वीडियो में जो आपने अजान सुनी ये बस मस्जिद के अहाते तक ही आवाज आ रही थी। ऐसा लगता है कि जिन्हों का बेचारों का माइक खराब हो गया है और मुअज्जिन भी तब्दील हो गया है।
बहरहाल हमने और थोड़ी ज़्यादा तहकीक की तो हमें पता चला कि इस जगह को अब घोस्ट सिटी, जिन्नों का शहर या भूतिया शहर कहा जाता है। और यहाँ पे इस जगह पे अक्सर रात के वक्त में हॉरर वीडियो बनाने वाले जो चैनल हैं वो चैनल के लोग अक्सर इस जगह पे आते रहते हैं हॉरर वीडियो बनाने के लिए। तो जिस तरह से इस दूसरे वीडियो के अंदर आपने देखा कि साफ एक आदमी की आवाज़ आ रही थी अजान की, इसी हॉरर वीडियो बनाने वाली जो टीम थी उसी टीम में से कोई एक अजान दे रहा था। बिल्कुल इसी तरह से पहले वाला वीडियो भी जो आपने देखा वो भी लोग बनाने आए थे हॉरर वीडियो, उन्हीं हॉरर वीडियो वाली टीम में से कोई एक इंसान था जो अजान दे रहा था। ये है इस वीडियो की सच्चाई जो मुझे समझ में आई। बाप की अगर आप ज़्यादा तक इस पे तहकीक करना चाहें तो आपको इजाज़त है, मैंने अपनी राय बता दी, 2 वीडियो आपको बता दिए। और इस शहर का नाम भी, इस जगह का नाम भी घोस्ट सिटी हो गया है, इसलिए लोग आते हैं, यहाँ देखने भी आते हैं, वीडियो बनाने भी आते हैं। बोलने में समझाने में कमी बेशी व गलती हो गई हो तो मेरी इस्लाह करें। अस्सलामु अलैकुम।